ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਿੱਥੇ ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਸਥਾਪਨਾ ਦਿਵਸ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰ ਖੇਤਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਿਤ ਦਿਨ ਦਾਖਲ ਦੇ ਰਹੀ ਆ ਜੋ ਬੜੀ ਚਿੰਤਾ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ ਦੇਖੋ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਐਸਐਸਪੀ ਦੀ ਥਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਕੇਡਰ ਦਾ ਐਸਐਸਪੀ ਲਾਉਣਾ ਸਥਾਈ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਡੈਮ ਤੋਂ ਖੋਣੀ ਸੀਆਈਐਸਐਫ ਬਿਠਾਉਣਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਸੈਂਟਰ ਪੈਟਰਨ ਦੇ ਸਕੇਲ ਦੇਣੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸੂਬੇ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰ ਖੇਤਰ ਵੀ ਦਖਲ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਆ ਆਹ 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੱਕ ਦਾ ਏਰੀਆ ਬੀਐਸਐਫ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਤਾ ਐਨਆਈ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਬਿਠਾ ਤੇ ਸੋ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰਾਲੇ ਵੱਲੋਂ ਹਰਿਆਣਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਲਈ ਦੇਣ ਦੀ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖਤੀ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਆ ਉਹ ਸੂਬੇ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕੇਵਲ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਤੱਕ ਸੀਮਤ ਆ ਇਸ ਲਈ ਸਮੁੱਚੀਆਂ ਰਾਜਸੀ ਧਿਰਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਇੱਕ ਮੁੱਠ ਇੱਕ ਜੁੜਤਾ ਇੱਕ ਸੁਰਤਾ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਅਣਜਾਣਪੁਣੇ ਅਤੇ ਨਲਾਇਕੀ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੇਂਦਰ ਉਠਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਹੋਰ ਸੰਕਟ ਵਿੱਚ ਧੱਕੇਗਾ ਸਾਡਾ ਆਰਡੀਐਫ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੋ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ तो कुछ देर होर लगेगी श्रोमणी अकाली दल के प्रधान सुखबीर सिंह बादल वालों प्रेस कॉन्फ्रेंस की जानी है मीडिया नू संबोधन किया जाना है अनेक महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचार जिहड़े आ पेश किए जाने हैं चल चल भज के इत्थे तस्वीरां तुसीं वेख सकदे हो कुछ ही देर विच श्रोमणी अकाली दल दे प्रधान सुखबीर सिंह बादल नाल गलबात करन दी कोशिश करनगे इह कुछ देर पहलां दीआं तस्वीरां तुहानूं विखा रहे हां गुरुद्वारा साहिब दीआं इह तस्वीरां ने दस दईए श्री अखंड पाठ साहिब दे अज भोग पाए गए ने परसों तो आरंभ होए सन श्री अखंड पाठ साहिब ते गुरुद्वारा बाबा गुरबख्श सिंह जी शहीद विखे इत्थे तुसीं वेख सकदे हो अकाली लीडरशिप नज़र आ रही है कुछ देर पहलां दी तस्वीरां लगातार असीं तुहानूं विखा रहे हां श्रोमणी अकाली दल दे सीनियर आगू डॉक्टर दलजीत चीमा इत्थे नज़र आ रहे ने ते उत्थे ही SGPC प्रधान हरजिंदर सिंह धामी ਇਹ ਕੁਝ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਬਾਬਾ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਵਿਖੇ ਇਹ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਅਤੇ SGPC ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਧਾਮੀ ਇੱਥੇ ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਅਤੇ ਇਹ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਬਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਇੱਥੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਕੁਝ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਇੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤ ਨੇ ਵੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕੀਤੀ ਦੱਸ ਦਈਏ ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਸਥਾਪਨਾ ਦਿਵਸ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਭੋਗ ਪਾਏ ਗਏ ਪਰਸੋਂ ਤੋਂ ਆਰੰਭ ਹੋਏ ਸਨ ਸ਼੍ਰੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਅੱਜ ਭੋਗ ਪਾਏ ਗਏ ਦੱਸ ਦਈਏ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਬਾਬਾ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਦੀਆਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇੱਥੇ SGPC ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਧਾਮੀ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਸਥਾਪਨਾ ਦਿਵਸ ਹੈ ਪਰਸੋਂ ਤੋਂ ਆਰੰਭ ਹੋਏ ਸ਼੍ਰੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇੱਥੇ ਭੋਗ ਪਾਏ ਗਏ ਇੱਥੇ ਰਸਪਿਨ ਨੇ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਆਨੰਦ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਵੱਲੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤ ਨੇ ਵੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕੀਤੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਬਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਇੱਥੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰਸੋਂ ਤੋਂ ਆਰੰਭ ਹੋਏ ਸ਼੍ਰੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੱਜ ਭੋਗ ਪਾਏ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਬੇਹੱਦ ਹੀ ਖਾਸ ਦਿਨ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਥਾਪਨਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ ਅਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਬਾਬਾ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਵਿਖੇ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਹੋਰ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਇੱਥੇ ਕੀਰਤਨ ਦਾ
कीर्तन सुनते हुए इतने नज़र आए। श्रोमणी अकाली दल के सीनियर आगू इतने तुम वेख सकते हो। ये गुरुद्वारा बाबा गुरु बख्श सिंह जी शहीद दियां तस्वीरां ने, जिथे कुछ देर पहला कीर्तन हो रहा सी, ते उस तो बाद अरदास भी की गई। इतने श्रोमणी अकाली दल का स्थापना दिवस है अज, ते परसों तो आरंभ होए श्री अखंड पाठ साहिब दे इतने भोग पाए गए। श्रोमणी अकाली दल की सीनियर लीडरशिप इतने तुम वेख सकते हो। डॉक्टर दलजीत चीमा, बिक्रम सिंह मजीठिया, होर आगू भी इतने नज़र आ रहे हैं। चुप करो पिछे भाई। अज 102वें वरेगंढ श्रोमणी अकाली दल की मनाने वास्ते अज इतने आए हैं। अखंड पाठ साहब के पाठ रखे गए सी, अज भोग पे है। 102 साल पहले पंथ नूं बचाउण वास्ते, पंथ की लड़ाई लड़न वास्ते, गुरु घरां की सेवा करन वास्ते श्रोमणी अकाली दल का जन्म किया गया सी। 102 साल लगातार इस जथेबंदी ने देश की आज़ादी तो पहले देश की आज़ादी लड़ाई सब तो वड्डा हिस्सा पाया। आज़ादी के बाद भी जो कौम दे देश दे पंथ दे मसले आउंदे सी उन्हां दी पहरेदारी कीती ते उन्हां दे हक्कां दी लड़ाई लड़ी। तो मैं बड़ी मान नाल कह सकदा कि पंजाब सूबे विच जो भी तरक्की हुई, भावें बिजली है, भावें सड़क है, भावें एयरपोर्ट है, भावें शहरां दा निवेश है, भावें पिंडां विच एजुकेशन है, भावें पीण वाले पानी दा, भावें नहरी पानी, कस्सियां, ट्यूबवैल कनैक्शन, जिन्ना कुछ भी अज पंजाब च बनया है 99% इस पंथ की जथेबंदी ने बनाया। सानू माण है इससे। तो जुल्म के खिलाफ जिन्ने भी कोई धक्के सेंटर सरकार ने किए, जे लड़ाई लड़ी तो श्रोमणी अकाली दल ने लड़ी। एमरजेंसी की लड़ाई देखो किड्डी वड्डी सी, पूरे देश विच तकरीबन 90,000 लोगों ने गिरफ्तारी दी, पर श्रोमणी अकाली दल के बहादुर सूरमिया ने उन्होंने सब तो वड्डा हिस्सा पाया। 60,000 तो वध वर्कर श्रोमणी अकाली दल दे ते समुची लीडरशिप पंजाबी सूबे दे मोर्चे वास्ते भी, ते जेड़ी साड़ी लीडरशिप है, साड़ी पार्टी है या पंथ की नुमाइंदा जथेबंदी है जिन्हों शहीदां दी जथेबंदी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि शहादत देने वास्ते, लोगों के हकों की लड़ाई लड़न वास्ते सदा तैयार रहती है। किसी हिंदुस्तान या दुनिया किसी पार्टी शहीदों की जथेबंदी कहा जाता। सानू मान है, अज बड़ी खुशी है कि उस जथेबंदी के 102 वरेगंढ होए है। मैं समुची कौम नू, पंथ नू मैं कई बेनती करना चाहना, अज के दिन अपने जो मर्जी अपने विच फखेमे हो, पर श्रोमणी अकाली दल समुचे पंथ की जथेबंदी है। श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री पंथ की पार्लीमेंट है, आ जिहड़ी इंस्टीट्यूशनज आ कौम दियां इंस्टीट्यूशनज आ, श्री अकाल तख्त साहब साडी सुप्रीम अथॉरिटी है। बहुत ताकत अज लगियां इन्हां कौम दियां इंस्टीट्यूशनज नूं तोड़न वास्ते। ते अज दे दिन मैं आई बेनती करना चाहना कि आपां नूं सचेत रहना चाहिए है उन्हां लोकां दे, उन्हां दे लोकां दे पिछे कौन लोक है उन्हां नूं पछाणना चाहिए है। मैं अज श्रोमणी अकाली दल दे प्रेजिडेंट होने के नाते, मुख सेवादार होने के नाते, साड़ी जिहड़ी सोच है श्रोमणी अकाली दल की सोच है, गुरुआं दे दसे हुए रस्ते की सोच है, सरबत दे भले की सोच है, समुचे सारे धर्मां दा सत्कार करन दी सोच ते असीं चले हैं। अपना पंजाब तां अगे वधूगा जां तरक्की करूगा जे सारे धर्मां दा सत्कार किया जाए, सारे इकट्ठे रहिए, एक पंजाब नूं अगे लैके चलीए। सरबत दे भले साड़ी हर रोज़ आपां अरदास करदे हैं, आई सोच लैके चले हैं, तो आई सोच लैके ही श्रोमणी अकाली दल चलता रहेगा। अज बड़ी दुखड़ा कहना पैंदा कि साढ़े सब तो सीनियर लीडर ब्रह्मपुरा साहब साढ़े विच नहीं रहे, अज उन्हां दा संस्कार है, असी समुचे पंथ लीडरशिप उत्थे जा रही है। एक बहुत वड्डी जिम्मेवारी है, रहत मर्यादा जिम्मेवारी सारी कौम की है, इन्हों पाल इन्हों मनना तो वो हिसाब न चलना। पर साहब मौजूदा सरकार वालों 7 महीने बनाम 70 साल के नाम से इश्तहारबाजी की जा रही, की अचीवमेंट्स नज़र आ रही 7 महीने दी? पिछले दिनों च मैं पंजाब के कई शहरों पिंडां च गया,
ऐसा डर का माहौल पंजाब मैं पिछले 50 साल नहीं देखा जैसा अज है। अज मुख्यमंत्री कोई भगवंत मान नहीं, अज मुख्यमंत्री गैंगस्टर है। वो फैसला करते हैं किनू मारना, किनू रखना, की तो की लेना है। जेड़े भी गया ग्रां च गया उत्थे लोगों दियाँ किसी तो 20 लाख लिता, किसी तो 30 लाख लिता है। कई ऐसे केस है जेडे हले अखबार च भी नहीं आए। साढ़े गिदड़वे हल्के का एक केस है, 7 दिन हो गए बच्चे अगवा करी बैठे है। 7 एकड़ गरीब घर का बच्चा है, 7 एकड़ जमीन है, अज 10 दिन हो गए 30 लाख रुपया मंगी जाते हैं दे है। की करे लोग, ऐसा सरकार, ऐसा निकम्मा मुख्यमंत्री, ऐसा निखिध मुख्यमंत्री जिहदा काम इको एक है सरकारी पैसे खर्च के आम आदमी पार्टी का प्रचार हिंदुस्तान करना। अज पंजाब के लोगों ने मुख्यमंत्री बनाया, इन्हों मान दिता, एड्डी बड़ी ताकत बख्शी। आ कोई छोटी गल नहीं कि 92 सीटां एक पार्टी नूं मिलन, क्योंकि इस पार्टी ने ऐसा झूठ बोलिया, ऐसे वादे किए, ऐसे लोगों को गुमराह किया, ऐसी उम्मीद जगाई कि आम जनता सोचने लगी कि शायद आ कोई बदलाव कोई चीज़ लेके कुछ पता नहीं की चमत्कार करेंगे। चमत्कार की करना सी, 8 महीने डबोता पंजाब। मैं कई इंडस्ट्री वाले मिले हैं, वो पंजाब छड़ के जाना चाहते हैं। बहुत व्यापारी चले हरियाणे चू चले गए हैं अपनी दुकाना बंद करके, क्योंकि इतने फरौतियां ले जा रहे हैं लोग। डर का माहौल है, बच्चे अपने रात को स्कूलों भेजनों छड़ गए कि बच्चों कोई किडनैप ना कर ले, रात को निकल नहीं सकते घर के अंदर जाके। आ गैंगस्टर तो जिहड़े क्रिमिनल है किसी की बाली खोल लेंदे, किसी चेन खोल लेंदे, घर जाके इन्नी इन्ना कॉन्फिडेंस आ गया क्योंकि उन्हें पता है कि निकम्मी सरकार होना नहीं। तो अज ड्रग्स जो ड्रग्स है इन हर रोज़ मौतें हो रही हैं, ड्रग्स नू रोकने की बजाय इन्हों प्रमोट करी जाते हैं। कोई अफसर तुम देखो 2 महीने बाद एक जगह का अफसर नहीं होंदा, पिछले 7 महीनों के अंदर मैं लगता 10 बार SSP हर जिले के बदल गए हैं। की आ सरकार है? इस करके सारे पंजाबियों इकट्ठे होकर ये सामने असी, मैं तो श्रोमणी अकाली दल की असी मीटिंग भी रखी सदी है कोर कमेटी की कि विचार करिए जे आ हालात रही 4 साल तो पंजाब बिल्कुल ही बर्बाद हो जूगा जिस तरीके ना आ सरकार चली है। जे आ प्राइवेट ऑपरेटर माफिया कहते हैं इन्हू शर्म होनी चाहिए। आज माफिया वह होंगे जिहड़ा इलीगल काम करे, सारा लीगल काम साड़ी श्रोमणी साड़ी अपनी जी ट्रांसपोर्ट कंपनी है 1947 दी है, 47 दी जो देश आजाद होया सी, एक बार भी साड़ा कोई परमिट इन्होंने रोकया? साड़ी बस रोकी है, जो कोशिश की पिछली बार राजा वड़िंग ने की, हुण इन्होंने की हाई कोर्ट ने एकदम स्टे की, सानू भावें बैंसल कर दो कोई परवाह नहीं, कोई फिक्र नहीं। पर मैं लीगल नोटिस मैं देन लग्या जिहड़ा अपना दा मिनिस्टर है उन्होंने भी कि सारी ट्रांसपोर्ट कम्यूनिटी ट्रांसपोर्ट जिहड़ी प्रोफेशन है वो एक पंजाबियों का प्रोफेशन है। तुसी हिंदुस्तान च नहीं दुनिया चले जाओ, जिन्ने पंजाबी है ट्रांसपोर्ट बिजनेस होणगे, भावें कैनेडा होए, भावें महाराष्ट्र होए, सो जे सारे पंजाबियों नूं तुसी माफिया कहिंदे हो? असीं लीगल नोटिस दे रहे हैं, इन्हां दे केस करांगे। ते नाले मैं मीडिया नूं कहना चाहुंदा हां अज तो बाद जे किसी ने भी लफ्ज ट्रांसपोर्ट माफिया क्या तो असी उन्होंने लीगल नोटिस दे के असी कोर्ट लेके जावांगे। मैं उही कह रहा कि जो हालात अज बना रही है सेंटर दियां ताकतां लगियां कौम नूं कमजोर करन दे लगियां, ते पर मैनूं दुख है अपने कौम विच ऐजे गद्दार पैदा हो गए है जिहड़े अपनी कौम नूं मारन ते लगे है, छोटियां कुर्सियां पिछे, गनमैना पिछे, सिक्योरिटी पिछे। हुण जिहड़ा दादू वाला है सब तो वड्डा कौम दा गद्दार है, BJP RSS दा बिल्कुल फ्रंटमैन है, एजेंट है, ये तो घटिया इंसान कोई नहीं हो सकता। तो अज उन्हूं गवाही मिल रही है,
आ जिहड़े लोग पार्टियां सेंटर दी जिहड़ियां ताकतां हैं वो चाहुंदियां कि साडे रबड़ स्टैंप होण जिहड़ी असी अपनी सिख कौम ते असी जिवें मर्जी कर सकीए। मैं इन्हां नूं कहना चाहुंदा सारे धर्मां दा सत्कार करो, किसे धर्म दे इंटरनल धार्मिक मसले च किसे होर नूं दखल नहीं देना चाहीदा। रिलीजियस फ्रीडम साडा अपना फंडामेंटल राइट है, सो आ राइट हर धर्म नूं है। जे सिख किसी दूजे के धर्म के दखल नहीं देंगे, किसी नूं भी नहीं देना चाहिए। आप सारे नूं सारे धर्मां दे उन्हां दे प्रोटोकॉल्स है, सारे धर्मां दे असूलां नूं रिस्पैक्ट करनी चाहिए है। चंडीगढ़ दे एसएसपी दा मामला बड़ा भखिया जी, मैं उही कहा जदों दी आपां अपनी धार देखो पंजाबियां दी इको एक पार्टी है श्रोमणी अकाली दल, जे लड़ाई लड़ती रही है तो अकाली दल। आ जिन्नियां नैशनल पार्टियां है आ सारियां दा इंटरस्ट पंजाब नहीं है, सारियां दा काम है कि असी इत्थे कोई ना कोई अपना असी राज करना है, पर इत्थों असी लड़ाई लड़नी। हौली हौली की हो रहा है, हौली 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 सारियां जो पंजाब दे हक है आ चले जा रहे हैं। हुण जदों दी भगवंत मान सरकार आई है तुसीं देखो बीबीएमबी दा कंट्रोल चले गया, कोई सरकार नहीं बोली। आ जिहड़ी सूबे दी सरकार हुंदी है उहदा राइट हुंदा है ते उह लड़ाई लड़न वास्ते बनाई जांदी अपने हक्कां वास्ते। अज चंडीगढ़ के अफसर बदल दिते चुप बैठे है, एसएसपी लगातार एक फेस है चंडीगढ़ का, वो पंजाब का ट्रेडिशन है, राइट है, सरकार चुप बैठी है। कल्ली जे बोल रहे हैं तो श्रोमणी अकाली दल क्यों, असी जिउणा मरना पंजाब वास्ते। थैंक यू थैंक यू। गई तो सुखबीर सिंह बादल ने साफ तौर पर कहा कि केंद्र सिखां दे मसलियां विच दखल ना देवे, पंजाब दे हक खोण विच केंद्र लगी हुई है, सूबा सरकार ने इस नूं लैके चुप धारी हुई है। मुख्यमंत्री मान नूं वी घेरदे हुए नजर आए, उन्होंने कहा कि सूबे दे हालात बद तो बदतर हुंदे जा रहे ने। पंजाब दा मुख्यमंत्री गर्दी की गई, गोलियां चलाईया गई, उन्हूं इंसाफ की देना सी उहदे ते परचा देता। फिर मैं उन्होंने कोल गया तो फिर इन्हों का मिनिस्टर भज गया कि नहीं असी इंसाफ देवे, अज तक नहीं इंसाफ दिता, क्योंकि आ जी शराब माफिया तो पैसा ले बैठे भगवंत सरकार तो उन्होंने मदद लगी है। दल दे प्रधान सुखबीर सिंह बादल ने कहा ट्रांसपोर्ट मंत्री लालजीत भुल्लर नूं कानूनी नोटिस भेजांगा, ट्रांसपोर्टरां नूं माफिया कहण वालियां नूं कोर्ट लैके जावांगे ते ट्रांसपोर्टेशन नूं लैके ए वड्डा बयान दिता। इस तों अलावा उन्हां कहा कि दादूवाल कौम दा सब तों वड्डा गद्दार है, केंद्र सिखां दे मसलियां विच दखल ना देवे। श्रोमणी अकाली दल दे प्रधान सुखबीर सिंह बादल ने कहा पंजाब दे हक खोण विच केंद्र सरकार इत्थे लगी हुई है, पर सूबा सरकार ने चुप धारी हुई है, सूबे दे हालात बद तो बदतर होंदे जा रहे ने, पर सीएम मान कुछ नहीं कर रहे, पंजाब दा मुख्यमंत्री निकम्मा निकलिया। सीएम मान नूं इत्थे घेरदे हुए नज़र आए सुखबीर सिंह बादल, कहा 8 महीनों विच आम आदमी पार्टी ने पंजाब नूं डुबो के रख दिता है, ते इस तों अलावा ड्रग्स करके सूबे विच मौतां दा अंकड़ा वध्या। हालांकि दावा कीता गया सी सरकार वालों सत्ता विच आउण तों पहलां के नशियां ते ठल पाई जाएगी, निजी बस ऑपरेटरां नूं जो कहा गया उस नूं लैके ट्रांसपोर्ट मंत्री लालजीत भुल्लर नूं कानूनी नोटिस भेजांगा, ट्रांसपोर्टरां नूं माफिया कहण वालियां नूं कोर्ट लैके जावांगे, श्रोमणी अकाली दल दे प्रधान सुखबीर सिंह बादल ने कहा। इस तों अलावा उन्हां कहा कि दादूवाल कौम दा सब तों वड्डा गद्दार है, केंद्र सिखां दे मसलियां विच दखल ना देवे। श्रोमणी अकाली दल दे प्रधान सुखबीर सिंह बादल ने कहा पंजाब दे हक खोण विच केंद्र सरकार लगी हुई है, पर सूबा सरकार चुप है, सूबा सरकार कुछ नहीं कर रही है, सूबे दे हालात इस समय ठीक नहीं है, बद तो बदतर सूबे दे हालात होंदे जा रहे ने, ते पंजाब दा मुख्यमंत्री निकम्मा निकलिया।